हाँ जी बाई जी, सत श्री अकाल सारे सबसक्राइबरां नूं। ये आपां वीडियो लाई आ 19 दिन का एग सीगा। ये बच्चा हो गया जो निकला इस अंडे तो बाद 2 दिनों का, वही आ गई है। नैक्सट आ गई अपनी जो बच्चा हो गया सी ये पट्ठा 2 मंथ का हो गया सीगा। ते दो अगली आ गई जो ये 4 मंथ का हो गया सीगा। ये 4 मंथ का शॉर्ट्स नाली बिल्कुल। तो जिन्ने भी वीडियो वेखने वाले सारे बेनती है कि चैनल में वध तो वध सबसक्राइब करो। धन्यवाद।